हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम क्लास 6 साइंस के चैप्टर 11 का पार्ट 3 करेंगे। इससे पहले हम पार्ट 1 और पार्ट 2 कर चुके हैं। डियर स्टूडेंट, चैनल पर मैथ, हिंदी, साइंस, सोशल साइंस, संस्कृत, इंग्लिश सभी सब्जेक्ट्स के वीडियोस आपको मिल जाएंगे। इसके लिए आप वीडियो की डिस्क्रिप्शन या प्लेलिस्ट को चेक कीजिए। जैसे ही आप वीडियो की डिस्क्रिप्शन और प्लेलिस्ट को चेक करेंगे, आपको सभी सब्जेक्ट्स के लिंक मिल जाएंगे। तो थर्ड पार्ट हम यहाँ से शुरू कर रहे हैं। 11.6 फॉसिल फ्यूल्स। सूर्य, why do different type of vehicles go to different filling station? अब ये लड़की पूछ रही है सूर्य से, सूर्या, विभिन्न प्रकार के वाहन अलग अलग ईंधन स्टेशन पर क्यों जाते हैं? ये अलग अलग तरह के वाहन जैसे कि कार है, बस है, ट्रक है, अलग अलग तरह के जो व्हीकल्स हैं वो अलग अलग फिलिंग स्टेशन में क्यों जाते हैं? द रीज़न इज़ डैट दे यूज़ डिफरेंट टाइप्स ऑफ फ्यूल। इसका कारण यह है कि वे विभिन्न प्रकार के फ्यूल का उपयोग करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, पेट्रोल एंड डीजल। एग्जाम्पल के लिए, उदाहरण के लिए, पेट्रोल और डीजल। कुछ गाड़ियाँ ऐसी होती हैं जिसमें डीजल डाला जाता है, कुछ गाड़ियाँ ऐसी होती हैं जिसमें पेट्रोल डाला जाता है। नेक्स्ट है, लेट अस एक्सप्लोर मोर अबाउट इट बाय परफॉर्मिंग एक्टिविटी 11.5। आइए एक्टिविटी 11.5 करके इसके बारे में और अधिक खोजें। एक्टिविटी 11.5, लेट अस कंडक्ट ए सर्वे। आइए एक सर्वे करें। कंडक्ट ए सर्वे ऑफ व्हीकल्स इन योर नेबरहुड। अपने आस पड़ोस में व्हीकल्स का आपने क्या करना है? सर्वेक्षण करना है, सर्वे करना है। विच टाइप ऑफ व्हीकल्स आर देयर? विच टाइप ऑफ व्हीकल्स आर देयर? वाहन कितने प्रकार के होते हैं? जो व्हीकल्स हैं वो कितने प्रकार के होते हैं? व्हाट टाइप ऑफ फ्यूल्स डू दे यूज? उनमें किस प्रकार के फ्यूल की आवश्यकता होती है? फ्यूल यानी कि जैसे कि पेट्रोल, डीजल, ठीक है। रिकॉर्ड द इंफॉर्मेशन दैट यू कलेक्ट इन टेबल 11.3। और आपने फिर इनका रिकॉर्ड करना है 11.3 में। जो टेबल दी हुई है, टाइप ऑफ व्हीकल्स, कौन सा व्हीकल था और उसमें कौन सा फ्यूल डाला जाता है, ठीक है। इसी तरह से आपने इस टेबल को भर देना है। अलग अलग व्हीकल में जो भी उसमें फ्यूल डलता है उसको आपने लिख देना है, यहाँ पर टेबल को कंप्लीट कर देना है। नेक्स्ट है, व्हाट आर द मोस्ट कॉमन टाइप्स ऑफ फ्यूल यूज्ड? सामान्यतः किस प्रकार के फ्यूल का उपयोग अधिक होता है? पेट्रोल एंड डीजल आर द टू मोस्ट वाइडली यूज्ड फ्यूल्स फॉर व्हीकल्स। वाहनों के लिए, व्हीकल्स के लिए पेट्रोल और डीजल दो सबसे अधिक उपयोग किए जाने वाले फ्यूल हैं। पेट्रोल, डीजल एंड केरोसिन आर ऑब्टेन फ्रॉम पेट्रोलियम। पेट्रोल, डीजल तथा मिट्टी का तेल पेट्रोलियम से प्राप्त होता है। पेट्रोलियम along with natural gas and coal are commonly called fossil fuel। अब ये कह रहा है कि पेट्रोलियम के साथ प्राकृतिक गैस, कोयले और पेट्रोलियम को आमतौर पर फॉसिल फ्यूल कहा जाता है। यानी कि फॉसिल फ्यूल क्या है? पेट्रोलियम है, नेचुरल गैस है, कोल है। इसको हम क्या बोलेंगे? फॉसिल फ्यूल बोलेंगे। दे आर फॉर्म्ड एसेंशियली from the remains of microorganisms and plants that got buried deep inside the earth and were converted to petroleum, natural gas and coal। अब ये जो फॉसिल फ्यूल बने कैसे हैं, ठीक है, इसके बारे में बताया गया है। वे मूलतः पृथ्वी के भीतर सूक्ष्म जीवों, यानी कि जो ऐसे जीव हैं जो बहुत ही छोटे होते हैं, सूक्ष्म जीवों और पौधों के दब जाने से पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस यानी कि नेचुरल गैस और कोयले में चेंज हो जाते हैं। यानी कि क्या हुआ था, बहुत जब ये कुछ सूक्ष्म जीव और पेड़ पौधे जब बहुत ही पृथ्वी के अंदर गहराई में दब गए, और उसके बाद फिर वो किस में चेंज हो गए? पेट्रोलियम में, नेचुरल गैस में और कोल में वो चेंज हो गए। इट टेक्स मिलियंस ऑफ ईयर्स फॉर दीज फ्यूल्स टू फॉर्म। इन फ्यूल्स को बनने में लाखों वर्ष लग जाते हैं। 1-2 साल की बात नहीं है, लाखों साल में ये प्रक्रिया होती है। नेचुरल गैस इज यूज्ड फॉर कुकिंग एंड जनरेटिंग इलेक्ट्रिसिटी। नेचुरल गैस का उपयोग भोजन बनाने और बिजली के उत्पादन के लिए किया जाता है। Nowadays,
It is also used in the form of compressed natural gas as a fuel for vehicles. आजकल इसका उपयोग वाहनों में सीएनजी के रूप में फ्यूल की तरह किया जाता है। कंप्रेस्ड नेचुरल गैस के रूप में इसका जो है फ्यूल के रूप में व्हीकल्स में किया जाता है, यानी कि सीएनजी से आजकल क्या चलती हैं, गाड़ियां चलती हैं। इट इज़ क्लीनर फ्यूल दैन पेट्रोल और डीजल। यह पेट्रोल या डीजल की तुलना में अधिक साफ ईंधन है, स्वच्छ ईंधन है, यानी कि इससे क्या नहीं होता, पोल्यूशन नहीं होता सीएनजी से। कोल इज़ मेनली यूज्ड फॉर द प्रोडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। कोयले का उपयोग मुख्य रूप से बिजली के उत्पादन के लिए किया जाता है। इट इज़ फाउंड इन सेवरल पार्ट्स ऑफ इंडिया। यह भारत के कई भागों में पाया जाता है, यानी कि जो कोयला है भारत के कई भागों में पाया जाता है, इसकी खुदाई की जाती है। फाइंड आउट द मेजर कोल प्रोड्यूसिंग स्टेट्स एंड मार्क देम इन ए मैप ऑफ इंडिया। प्रमुख कोयला उत्पादक राज्यों का पता लगाइए और उन्हें भारत के मानचित्र पर चिह्नित कीजिए, यानी कि आपने भारत के मैप में दिखाना है कि कहाँ-कहाँ पर हमारे देश में किन-किन स्टेट्स में कोयला पाया जाता है। अब ये डू यू नो है, इसको भी पढ़ लेते हैं। अर्लियर कोल, वुड एंड डंग केक्स वर यूज्ड एज फ्यूल फॉर कुकिंग। कोयले, लकड़ी और गोबर के उपलों का फ्यूल के रूप में उपयोग पहले भोजन बनाने के लिए किया जाता था। नाउ डेज लेस पोल्यूटिंग natural gas and liquefied petroleum gas have gradually replaced these domestic fuels. अब प्रदूषण कम करने वाली नेचुरल गैस और एलपीजी यानी कि लिक्विड पेट्रोलियम गैस धीरे धीरे इनकी जगह ले रही है। ठीक है, अब तो पहले तो बहुत ज़्यादा यूज़ करते थे लोग कोल का, वुड का, और जो उपले होते हैं गोबर के, उनका बहुत ज़्यादा यूज़ करते थे। मगर अब एलपीजी आ गई है, जैसे हमारे घरों में सिलेंडर होता है, या फिर नेचुरल गैस का लोग यूज़ करने अब धीरे धीरे उन्होंने शुरू कर दिया है। आगे है फॉसिल फ्यूल्स आर फाउंड इन लिमिटेड क्वांटिटीज़। फॉसिल फ्यूल सीमित मात्रा में उपलब्ध है, यानी कि ये लिमिटेड क्वांटिटी में उपलब्ध है ये। हैंस वी विल सून रन आउट ऑफ फॉसिल फ्यूल इफ़ वी कंटिन्यू टू यूज़ देम इन द मैनर दैट वी करंटली डू। यदि हम फॉसिल फ्यूल का उपयोग वर्तमान में इसी प्रकार लगातार करते रहे तो जल्दी ही फॉसिल फ्यूल समाप्त हो जाएंगे। यानी कि जैसे हम ये जो पेट्रोल है, डीजल है, नेचुरल गैस है, कोल का लगातार अगर यूज़ करते गए तो ये क्या हो जाएंगे, एक दिन ख़त्म हो जाएंगे। टू अवॉइड सच ए सिचुएशन वी नीड टू एक्सप्लोर अल्टरनेट सोर्सेज ऑफ एनर्जी। ऐसी स्थिति से बचने के लिए हमें एनर्जी के वैकल्पिक स्रोत खोजने होंगे, यानी कि हमें और भी ऑप्शन देखना होगा, इसके अलावा भी हमें देखना होगा कि हम किस एनर्जी का यूज़ कर सकते हैं। व्हेन फॉसिल फ्यूल्स आर बर्न्ड स्मोक एंड कार्बन डाइऑक्साइड गैस आर प्रोड्यूस विच पोल्यूट्स द एयर। फॉसिल फ्यूल के जलाए जाने पर धुआं और कार्बन डाइऑक्साइड गैस उत्पन्न होती है जो वायु को प्रदूषित करती है। ओवर डिपेंडेंस ऑन फॉसिल फ्यूल्स फॉर ट्रांसपोर्टेशन एंड एज डोमेस्टिक फ्यूल्स हैज़ रिजल्टेड इन लार्ज स्केल एयर पोल्यूशन। परिवहन यानी कि ट्रांसपोर्टेशन और घरेलू ईंधन यानी कि जो हम घरों में फ्यूल का यूज़ करते हैं, परिवहन और घरेलू ईंधन के लिए फॉसिल फ्यूल पर अत्यधिक निर्भरता के परिणामस्वरूप बड़े पैमाने पर वायु प्रदूषण हुआ है। यानी कि जो हम इसका यूज़ कर रहे हैं ट्रांसपोर्टेशन में, गाड़ियों वगैरह में, और जो घरों में हम फॉसिल फ्यूल का जो यूज़ कर रहे हैं, इसके कारण जो बहुत ज़्यादा एयर पोल्यूशन हुआ है। लेट अस डू आवर बिट टू कंजर्व द फॉसिल फ्यूल बाय walking or cycling to nearby places, using public transport, suggest some more ways। आइए हम फॉसिल फ्यूल के संरक्षण में अपना कुछ योगदान दें। अब कुछ बताई गई हैं टिप्स। क्या निकट स्थानों पर पैदल या साइकिल से जाएं। अगर हम ऐसा करेंगे तो फॉसिल फ्यूल बचेगा। सार्वजनिक वाहनों का उपयोग करें। पब्लिक ट्रांसपोर्ट का हमने यूज़ करना है, जैसे कि अगर हमने कहीं पे जाना है तो हम बस का यूज़ कर सकते हैं, वो एक पब्लिक ट्रांसपोर्ट है। सजेस्ट सम मोर वेज, फिर आपने कुछ और ऐसी बतानी है, अन्य सुझाव आपने देने हैं। आगे है 11.7 नेचुरल रिसोर्सेज
रिन्यूएबल एंड नॉन रिन्यूएबल। हम नेचुरल रिसोर्सेज के बारे में पढ़ेंगे, दो तरह के होते हैं। एक तो आ गया रिन्यूएबल और दूसरा आ गया नॉन रिन्यूएबल। नेचर्स ट्रेजर्स फुलफिल आवर नीड्स। नेचर की नेचर का खजाना हमारी आवश्यकताओं को पूरा करता है, यानी कि नेचर ट्रेजर है, वो हमारी आवश्यकताओं को पूरा करता है। दे आर एसेंशियल रिसोर्सेज टू सस्टेन ऑल लाइफ फॉर्म ऑन द अर्थ। वे पृथ्वी पर जीवन को बनाए रखने के लिए आवश्यक रिसोर्स हैं। जो ये नेचर ट्रेजर हैं जो हमें मिला है, वो पृथ्वी पर जीवन बनाने के लिए आवश्यक रिसोर्स हैं। फॉर एग्जांपल, वी गेट हीट एंड लाइट फ्रॉम सन, वाटर फ्रॉम रिवर्स एंड फूड फ्रॉम प्लांट्स एंड एनिमल। उदाहरण के लिए, अब रिसोर्सेज कौन कौन से हैं, उदाहरण दिया उसने। उदाहरण के लिए हमें सूर्य से ऊष्मा एवं प्रकाश, गर्मी और प्रकाश मिलता है, तो सूर्य क्या हो गया, एक रिसोर्स हो गया। नदियों से जल मिलता है, तो नदियां भी रिसोर्स हो गया। पौधों एवं जंतुओं से भोजन प्राप्त होता है, तो ये भी क्या हो गए, रिसोर्स हो गए। दीज रिसोर्सेज विच वी गेट फ्रॉम नेचर आर कॉल्ड नेचुरल रिसोर्सेज। ऐसे रिसोर्सेज जो हमें नेचर से मिलते हैं, उनको हम नेचुरल रिसोर्सेज कहते हैं। We also use natural resources to make many useful things for our convenience. इन नेचुरल रिसोर्सेज से हम क्या बनाते हैं, दूसरी ऐसी चीज़ें भी बनाते हैं, ऐसी यूज़फुल चीज़ें भी बनाते हैं अपनी सहूलियत के लिए। हम यानी कि हम अपनी सहूलियत के लिए इन नेचुरल रिसोर्सेज से दूसरी लाभदायक चीज़ें, दूसरी यूज़फुल चीज़ें भी बनाते हैं। फॉर एग्जांपल, इलेक्ट्रिक बल्ब, फर्नीचर, सोलर पैनल, बाइसिकल एटसेट्रा। एग्जांपल के लिए इलेक्ट्रिक बल्ब हो गया, फर्नीचर हो गया, सोलर पैनल हो गया, बाइसिकल होगी। मेक आवर लाइफ कंफर्टेबल। ये सभी चीज़ें हमारी लाइफ को आरामदायक बनाती हैं, कंफर्टेबल बनाती हैं। ऑल सच रिसोर्सेज क्रिएटेड बाय ह्यूमन बींग्स आर कॉल्ड ह्यूमन मेड रिसोर्सेज। ये सभी रिसोर्सेज जिसे किसने बनाया है, ह्यूमन बींग्स ने बनाया है, मनुष्य ने बनाया है। ऐसे रिसोर्सेज को ह्यूमन मेड रिसोर्सेज कहते हैं। यानी कि जो हमें नेचर से मिल रहा है वो तो क्या है, नेचुरल रिसोर्सेज हैं, और जो आदमी ने, जो मनुष्य ने बनाया है, उन रिसोर्सेज को हम मैन मेड रिसोर्सेज बोलेंगे, यानी कि ह्यूमन मेड रिसोर्सेज बोलेंगे। यू हैव लर्नड अबाउट वेरियस नेचुरल रिसोर्सेज सच एज एयर, वाटर, एनर्जी फ्रॉम द सन, फॉरेस्ट, सोयल, रॉक्स, मिनरल्स एंड फॉसिल फ्यूल। आपने विभिन्न जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं, वो जैसे कि वायु, जल, सौर ऊर्जा, जंगल, मिट्टी, चट्टानें और मिनरल्स और जो फॉसिल फ्यूल के विषय में जानकारी प्राप्त की है। सम ऑफ दीज नेचुरल रिसोर्सेज गेट रिप्लेनिश्ड थ्रू नेचुरल प्रोसेसेस ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम। समय के साथ इनमें से कई प्राकृतिक संसाधन प्राकृतिक प्रक्रियाओं द्वारा रिप्लेनिश्ड हो जाते हैं, यानी कि इनमें से कई ऐसे रिसोर्सेज हैं, जो नेचुरल रिसोर्सेज होते हैं, वो हमें दोबारा से प्राप्त हो जाते हैं। जैसे जैसे समय बीतता है वो हमें थोड़े समय के बाद दोबारा से प्राप्त हो जाते हैं। इफ़ यू रिमेंबर, अज्जी टोल्ड भूमि एंड सूर्या दैट दे कुड कलेक्ट ओनली दोज नेलिकाई दैट हैड फॉलन ऑन द ग्राउंड। यदि आपको याद हो, अज्जी ने भूमि और सूर्य को बताया कि वे केवल वही नेलिकाई यानी कि आंवले उठाएं जो भूमि पर गिरे हुए हैं। दिस मेक्स श्योर दैट देयर वुड बी इनफ फ्रूट फॉर अदर एनिमल एंड बर्ड्स। इसका क्या मतलब है, यह बात सुनिश्चित करती है, श्योर करती है कि अन्य जंतुओं और पक्षियों के लिए पर्याप्त फल उपलब्ध हों। यानी कि वो नीचे गिरे हुए फल खाएंगे, तो बाकी फल कौन खाएगा, जो एनिमल्स हैं, बर्ड्स हैं, वो खा लेंगे उन्हें। द सीड्स फ्रॉम द ड्रॉपिंग्स ऑफ एनिमल्स एंड बर्ड्स वुड एनेबल्स न्यू ट्री टू ग्रो, दो इट वुड टेक सम ईयर्स बिफोर वी गेट फ्रूट फ्रॉम दिस न्यू ट्रीज। अब जो इन पक्षियों ने या जंतुओं ने उनको खाया, तो क्या होगा आगे, जंतु और पक्षियों के मल से निकले बीज, यानी कि जो जीव जंतु जो खाते हैं, जो फल फ्रूट खाते हैं,
तो उनको फल तो पच जाता है मगर उसके बीज नहीं पचते, वो उनके मल के द्वारा बाहर निकल जाते हैं। तो जंतु और पक्षियों के मल से निकले बीज नए पौधे उगाने में सहायक होते हैं। यद्यपि इस प्रक्रिया में नए पेड़ों से फल मिलने में कुछ वर्षों का समय लगता है। अब जो बीज उनके मल से हैं निकले हैं, वो क्या होते हैं, दोबारा से उग जाते हैं और फिर वो पेड़ बन जाते हैं बीज से, और फिर उनको फल में लगने उनमें फल लगने में थोड़ा समय लगता है। Thus, resources which get renewed, replenished, or restored within a reasonable period of time are called renewable resources। इसलिए वो रिसोर्सेज जो क्या हो जाते हैं, रिन्यूड हो जाते हैं, दोबारा से नए हो जाते हैं, दोबारा से रिप्लेस हो जाते हैं, दोबारा से उनकी आपूर्ति हो जाती है या रिस्टोर्ड हो जाते हैं विद इन ए रीजनेबल पीरियड ऑफ टाइम। एक मतलब थोड़े से समय में ही आप कह सकते हैं कि रीजनेबल पीरियड ऑफ टाइम, थोड़े ही समय में जो रिसोर्सेज रिन्यू हो जाते हैं, रिप्लेनिश्ड हो जाते हैं, रिस्टोर्ड हो जाते हैं, ऐसे रिसोर्सेज को रीन्यूएबल रिसोर्सेज कहते हैं। एयर, वाटर एंड फॉरेस्ट आर सम ऑफ द एग्जांपल ऑफ रीन्यूएबल नेचुरल रिसोर्सेज। इसके एग्जांपल क्या हैं रीन्यूएबल रिसोर्सेज के? एयर है, वाटर है और जंगल, ठीक है, इनके कुछ उदाहरण हैं जो रीन्यूएबल नेचुरल रिसोर्सेज हैं। नेचर रिन्यूज देम, जो नेचर है वो उनको रिन्यू कर देती है, फिर से नया कर देती है। वी शुड यूज़ आवर नेचुरल रिसोर्सेज जुडिशली, हमें अपने नेचुरल रिसोर्सेज का उपयोग बड़े ही सोच विचार से, बड़े ही विवेकपूर्ण ढंग से करना चाहिए। ऑन द अदर हैंड फॉसिल फ्यूल्स लाइक ऑन द अदर हैंड फॉसिल फ्यूल टेक मिलियंस ऑफ ईयर्स टू फॉर्म। दूसरी तरफ जीवाश्म ईंधन यानी कि फॉसिल फ्यूल बनने में लाखों वर्ष लगते हैं। फॉसिल फ्यूल एक दो दिन में या एक दो वर्ष में या 10-20 वर्ष में नहीं, लाखों वर्षों में बनता है। दे आर फाउंड इन लिमिटेड क्वांटिटी एंड वंस यूज्ड दे गेट एग्जॉस्टेड। ये सीमित मात्रा में पाए जाते हैं और एक बार उपयोग करने के बाद ये एग्जॉस्ट हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं। दे आर नॉट प्रोड्यूस्ड और रिप्लेनिश्ड विद इन ए रीजनेबल पीरियड ऑफ टाइम। ये उचित समयावधि में यानी कि उचित टाइम पीरियड के भीतर उत्पन्न नहीं होते और ना ही इनकी पुनः पूर्ति होती है, या ना ही इनको दोबारा से प्राप्त किया जा सकता है। दीज रिसोर्सेज आर कॉल्ड नॉन रीन्यूएबल रिसोर्सेज। ऐसे रिसोर्सेज को रीन्यूएबल नॉन रीन्यूएबल रिसोर्सेज कहते हैं, यानी कि दोबारा से जिनको प्राप्त नहीं किया जा सके, जिनको बनने में लाखों साल लगें, एकदम से हम कुछ ही समय में हम उनको प्राप्त ना कर सकें। जैसे कि अगर हमने पेट्रोलियम का यूज़ कर लिया, कोयले का यूज़ कर लिया एक बार और नीचे कोयला ख़त्म हो गया, पेट्रोलियम ख़त्म हो गया, तो उसको हम दोबारा से जल्दी से प्राप्त नहीं कर पाएंगे, उसको तो प्राप्त होने में लाखों वर्ष लगेंगे। एग्जाम्पल्स ऑफ नॉन रिन्यूएबल नेचुरल रिसोर्सेज आर मिनरल्स, सोयल, रॉक्स, कोल, पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैस। फिर इसने एग्जाम्पल दिए हैं नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज के। वो एग्जाम्पल क्या है? जैसे कि मिनरल्स हैं, सोयल है, मिट्टी है, रॉक्स हैं, कोल है, कोयला है और पेट्रोलियम और नेचुरल गैस। ये कुछ एग्जाम्पल हैं नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज की। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा रिसोर्सेज वी यूज़, हमारे उपयोगी संसाधन यानी कि जो रिसोर्सेज हम यूज़ करते हैं। It is time for Bhumi and Surya to go back home after a wonderful holiday at their अज्जीज home। यह भूमि और सूर्या के लिए अपनी अज्जी के घर रोमांचक छुट्टी के बाद घर लौटने का समय है, यानी कि अब वो घर लौट रहे हैं अपने अज्जी के घर से, अब अपने घर जा रहे हैं वो। देयर अम्मा यानी कि मदर कम्स टू पिक देम अप, उनकी अम्मा यानी कि माँ उन्हें लेने आई है। Bhumi and Surya show her the vegetable plants that have started to grow in the garden and the dried chilies given by Ajji to take home। भूमि और सूर्या ने अम्मा को बागीचे में उग रहे सब्जियों के पौधे दिखाए और वे सूखी मिर्चें दिखाई जो अज्जी ने उन्हें घर ले जाने के लिए दी थी।
they notice changes in the color of the skyline and the smell of the air once they reach the city. जब वे शहर में पहुंचे तो उन्होंने आसमान के रंग और हवा की गंध में बदलाव देखा। पहले वो तो पहाड़ों में, जंगलों में थे, अब वो कहाँ आ गए? शहर में आ गए। जब अपने शहर में आ गए तो उन्होंने देखा कि आसमान का रंग बदला हुआ है और हवा की जो गंध है वो भी बिल्कुल बदली हुई है, अलग है। देयर आर देयर आर वेरी फ्यू ट्रीज, यहाँ पर जो पेड़ हैं वो बहुत ही कम हैं। द एयर डज नॉट स्मेल एज गुड एज द एयर एट जिस प्लेस। अब वहाँ पर, यहाँ हवा की गंध भी अज्जी के घर की हवा जितनी अच्छी नहीं है। जितनी अच्छी हवा वहाँ थी जंगलों के पास वो रह रहे थे, अज्जी के पास, वहाँ पे बहुत अच्छी हवा थी, मगर यहाँ पर हवा अच्छी नहीं है। दे कैन स्मेल स्मोक फ्रॉम द व्हीकल्स, उन्हें व्हीकल से निकलने वाले धुएं की गंध आ रही है। द एयर इज़ पोल्यूटेड, और यहाँ की जो हवा है वो पोल्यूटेड है, प्रदूषित है। अम्मा सेज यस, when we use fossil fuel in our vehicles, smoke is generated। अम्मा कहती है, हाँ, जब हम अपने व्हीकल्स में फॉसिल फ्यूल का यूज़ करते हैं तो धुआं पैदा होता है। नाउ देयर आर व्हीकल्स विच कॉज लेस पोल्यूशन, अब ऐसे व्हीकल्स भी हैं जो कम पोल्यूशन करते हैं। फॉर एग्जाम्पल देयर आर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स दैट डू नॉट रिलीज एनी स्मोक। एग्जाम्पल के लिए, अब इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं जो बिजली से चलते हैं, यानी कि सेल उसमें बैटरी से चलते हैं, और उनमें और वो जो धुआं रिलीज नहीं करते, धुआं नहीं छोड़ते। सो पीपल आर मेकिंग एन एफर्ट टू क्रिएट अल्टरनेटिव्स। अतः जो लोग हैं वो क्या कर रहे हैं, कुछ प्रयास कर रहे हैं, क्या करने के? क्रिएट अल्टरनेटिव, दूसरे ऑप्शन क्रिएट करने के वो प्रयास कर रहे हैं कि सिर्फ हम फॉसिल फ्यूल से ना चलाएं वाहनों को, दूसरे ऑप्शन भी होने चाहिए। कैन यू लिस्ट सम अल्टरनेटिव्स फॉर रिड्यूसिंग एयर पोल्यूशन, क्या आप वायु प्रदूषण कम करने के लिए उपलब्ध विकल्पों की सूची बना सकते हैं? क्या आप ऐसे और ऑप्शन दे सकते हैं जिससे कि एयर पोल्यूशन कम हो जाए? नेक्स्ट है हमारे पास, वी यूज़ मैनी नेचुरल रिसोर्सेज इन आवर एवरीडे लाइफ, हम अपने दैनिक जीवन में कई प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग करते हैं। लेट अस आइडेंटिफाई सम रिसोर्सेज दैट वी यूज़ बाय परफॉर्मिंग एक्टिविटी 11.6। आइए कुछ रिसोर्सेज को पहचाने जो कि एक्टिविटी 11.6 को पूरा करने में उपयोग में लाए जा रहे हैं। अब आपने एक्टिविटी करनी है, एक्टिविटी 11.6, लेट अस मेक ए लिस्ट ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज यूज्ड। आइए उपयोग किए गए नेचुरल रिसोर्सेज की एक लिस्ट बनाएं। मेक ए लिस्ट ऑफ एक्टिविटी यू डू इन योर डेली लाइफ एंड राइट डाउन द नेचुरल रिसोर्सेज दैट वर यूज डायरेक्टली और इनडायरेक्टली फॉर ईच एक्टिविटी। अपने दैनिक जीवन में आपके द्वारा किए जाने वाली एक्टिविटीज़ की एक सूची बनाएं और उन नेचुरल रिसोर्सेज को लिखें जिनका उस एक्टिविटी के संचालन में डायरेक्टली और इनडायरेक्टली रूप में उपयोग किया गया था। इन टेबल 11.4 सम आइटम्स आर ऑलरेडी फिल्ड इन, और टेबल पॉइंट 11.4 में कुछ जो आइटम्स हैं वो पहले से ही भर दी गई हैं। यूजिंग देम एज ए गाइड फिल द रिमेनिंग ब्लैंक्स रो, उनका अनुसरण करके आप खाली पंक्तियाँ भर सकते हैं। देखो, एक तो दे दी इसने टेबल 11.4 में, जैसे कि वॉशिंग क्लॉथ, कपड़े धोने के लिए हम किस नेचुरल रिसोर्सेज का यूज़ करते हैं? वाटर का। इसी तरह से आपने बाकी इसको कंप्लीट करना है। मेकिंग क्ले टॉयज़ का किसका यूज़ करेंगे? और कलेक्टिंग फायरवुड, अगर हमें फायरवुड इकट्ठी करनी है तो किस नेचुरल रिसोर्स का यूज़ करेंगे? मेकिंग काइट्स, अगर पतंग बनानी है तो किसका यूज़ करेंगे? और हैविंग ब्रेकफास्ट, अगर हमने खाना खाना है तो हम किसका यूज़ करेंगे? किस नेचुरल रिसोर्स का यूज़ करेंगे? आपने यहाँ पर सोच के इस टेबल को कंप्लीट करना है। नेक्स्ट है, हाउ मैनी नेचुरल रिसोर्सेज डिड यू लिस्ट, आपने कितने नेचुरल रिसोर्सेज की लिस्ट बनाई? कंपेयर योर लिस्ट विद दैट ऑफ योर
फ्रेंड। अपनी लिस्ट की तुलना अपने किसी मित्र की लिस्ट से करें। कंपेयर करो आप, आपकी क्या लिस्ट है और आपके मित्र की क्या लिस्ट है। यू एंड योर फ्रेंड्स हैव लिस्टेड मैनी नेचुरल रिसोर्सेज दैट वी यूज़ एवरी डे। आपने और आपके मित्र ने नेचुरल रिसोर्सेज की लिस्ट बनाई है, जिनमें से कई का उपयोग हम प्रतिदिन करते हैं। दीज रिसोर्सेज आर एयर, वाटर, सोयल एंड फूड फ्रॉम प्लांट्स एंड एनिमल। ये रिसोर्सेज पानी, वायु, मिट्टी तथा पौधों और जंतुओं से प्राप्त होने वाले भोजन हैं। वी गेट दीज रिसोर्सेज फ्रॉम नेचर एंड आल्सो मेक थिंग्स यूजिंग देम फॉर आवर कंजप्शन। हमें ये नेचुरल रिसोर्सेज नेचर से मिलते हैं, प्रकृति से मिलते हैं, और हम अपने उपभोग के लिए इन रिसोर्सेज से वस्तुएं बनाते हैं। Therefore, we must conserve our natural resources and use them responsibly without wasting them। इसलिए हमें इन नेचुरल रिसोर्सेज का संरक्षण करना चाहिए, इनको कंजर्व करना चाहिए, इनको बचाना चाहिए और इनका उपयोग बड़ी ही जिम्मेदारी से करना चाहिए। विदाउट वेस्टिंग देम, बिना इन्हें वेस्ट किए इनका उपयोग हमें बड़ी जिम्मेदारी से करना चाहिए। दिस वे we can continue to fulfill our present needs while also saving for the future without harming the environment। अब आगे ये लाइन कह रहा है कि इस प्रकार पर्यावरण को, इन्वायरमेंट को हानि पहुंचाए बिना हम अपनी आवश्यकताओं को पूरा कर सकते हैं और भविष्य के लिए भी इन्हें बचा सकते हैं। आगे है, बड़ी अच्छी लाइन लिखी है एम के गांधी ने, ज़रा हम ध्यान से पढ़ेंगे। महात्मा गांधी के द्वारा लिखी गई लाइन है ये। अर्थ प्रोवाइड्स इनफ टू सेटिस्फाई एवरी मैंस नीड बट नॉट फॉर एवरी मैंस ग्रीड। पृथ्वी प्रत्येक मनुष्य की आवश्यकता की पूर्ति के लिए पर्याप्त रिसोर्स उपलब्ध कराती है, लेकिन प्रत्येक मनुष्य के लालच को पूरा करने के लिए नहीं। यानी कि हमारी जो पृथ्वी है वो हमारी सारी आवश्यकताओं को पूरा कर देती है, मगर हमारे लालच को पूरा नहीं कर सकती। यानी कि अगर हम लालची बनेंगे और बहुत ज़्यादा यूज़ करेंगे, ओवर यूज़ करेंगे रिसोर्सेज का, तो फिर वो ठीक बात नहीं है। ये बात लिखी थी एम के गांधी ने। तो इस तरह से हमारा ये चैप्टर है वो कंप्लीट हुआ। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।